A few moments later. एक और अंडा दे दिया हमारी बर्थडे, एक और अंडा दिया देखो अभी अभी। हाँ, एक और दे दे जल्दी आके, बड़ी हंसी आई हो। ये तो अंडे अंडे जा रही है पापा। ओह गॉड, तीन अंडे यार, अंडे की दी जा रही है। हाँ तो दिया यार, अंडे अंडे मम्मी को दिखाओ। मम्मी नहीं नहीं, मैं तो उधर रख रही थी। गाइस देखो है, हाय मम्मी देखो लाइव। गाइस देखो अभी रात के बज रहे हैं 11:30 बज गए और मैंने अचानक से उसे बाजरा दिया है और ये देखो एक और अंडा दे दिया, 3 अंडे। गॉड गाइस देखो किसी को देखो बाजरा खा रही है, मुझे नहीं पता था कि ऐसे अंडे दे देगी। एक और दे दिया। गाइस देखो, दिख रहे हैं आपको, देखो ध्यान से, जल्दी जल्दी कमेंट में कांग्रेचुलेशन कर लिखना फटाफट से, ठीक है गाइस। हाय गाइस, एक और अंडा दे दिया हमारी बर्थडे, एक और अंडा दिया देखो अभी अभी। हाँ, एक और दे दे जल्दी आके, बड़ी हंसी आई हो। ये तो अंडे अंडे जा रही है पापा। ओह गॉड, तीन अंडे यार, अंडे की दी जा रही है। गॉड गाइस देखो किसी को देखो बाजरा खा रही है, मुझे नहीं पता था कि ऐसे अंडे दे देगी। एक और दे दिया। गाइस देखो, दिख रहे हैं आपको, देखो ध्यान से, जल्दी जल्दी कमेंट में कांग्रेचुलेशन कर लिखना फटाफट से, ठीक है गाइस। हाय गाइस, देखो हमारी बर्ड्स कैसे बैठी है, एग के ऊपर बैठी है। पता नहीं कब बच्चे निकलेंगे, छोटे छोटे क्यूट क्यूट से, बेसब्री से इंतजार है इसका, पता नहीं कैसे निकलेंगे। कभी तो झूला झूल रहा है। गाइस कैसे बैठी है, देख लिया। मैं आपको ऐड दिखाती, उठेगी ना फिर दिखाऊंगी।